next topic is Hittorf's theoretical device. When the electrodes are attacked by the discharge ion. In the previous topic, we have discussed the Hittorf theoretical device when the electrodes are not attackable by the discharge ions. In last topics, we have illustrated the Hittorf's rule. What was the Hittorf rules? Hittorf rule states that the speed of the ions away from an electrode are directly proportional to the fall in concentration around that electrode. In last topic, we illustrate the ratio of the fall in concentration around the anode to the fall in concentration around the cathode, which was equal to the ratio of speed of the anion to the speed of the cation. Similarly, in this topic, we illustrate the Hittorf's rule when the electrodes are attacked by the discharge ion. In last topic, we observed that when the ions are moved, whatever the speed of the ions, cation or anion, in each and every case, the concentration in the anodic compartment is decreased. But in this case, when the electrodes are attacked by the discharge ion, then what will happen? Let's see. In this case, we use silver voltmeter. In this silver voltmeter is a different thing from voltmeter. Voltmeter is a electrolytic cell. So in silver voltmeter consists of electrolyte silver nitrate, and electrodes are made up of silver. In this, as in previous topic, similarly, electrodes are made of silver. In last topic, electrodes are made up of platinum, which are not attacked by the discharge ion. But in this case, electrodes are made up of silver. This is anode denoted as positively charged, and this electrode is cathode denoted as negatively charged electrode. And consider A and A dash, B and B dash are two imaginary lines which divide the cell in three compartments. In first case, near the anode is anodic compartment, near the cathode electrode is cathodic compartment, and this one is middle compartment. In this case, firstly consider a electrolyte consists of 13 pairs. Out of 13 pairs, 15 ion pairs are situated in middle compartment and 4 ion pairs each in anodic and cathodic compartments. Here we discuss all the cases which are discussed in last topics. First case ka kya tha, when we apply the electricity after passing current, the ions of electrolytes are start to move. First case hum consider karte hain, let the potential is able to move only the anions, or we can say in presence of electricity only anions are possible to move. Agar anion possible move ho, let us consider anion
मूव किए। फोर पेयर थे इनिशियल कंडीशन कैथोडिक एंड एनोडिक कंपार्टमेंट में, जैसे इलेक्ट्रिसिटी पास की सिर्फ और सिर्फ अनायन का पॉसिबल है मूवमेंट, तो लेट किया कि दो अनायन है वो मूव करेंगे। कहाँ से अनायन का मूवमेंट कहाँ होगा? अनायन नेगेटिवली चार्ज्ड आयन है मूव टुवार्ड्स पॉजिटिवली चार्ज इलेक्ट्रोड, दैट इज टुवार्ड्स एनोडिक कंपार्टमेंट। तो अनायन मूव कहाँ से करेंगे? कैथोडिक कंपार्टमेंट से टुवार्ड्स एनोडिक कंपार्टमेंट। और इन दिस सिल्वर वोल्टामीटर वी कंसिडर इलेक्ट्रोलाइट सिल्वर नाइट्रेट, इट मीन्स कटायन इज सिल्वर आयन एंड अनायन इज ए नाइट्रेट अनायन। When nitrate anion move towards anodic compartment and nitrate react with these silver electrode and react with silver form silver nitrate। जैसे ही anion यहाँ पर आके इस anode silver anode के पास पहुँचेंगे, silver के साथ react करके silver nitrate बना देंगे, यानी कि दो anion आए तो दो ही silver nitrate के मॉलिक्यूल। क्लियर है? अब इन दिस केस इस कंपार्टमेंट में कंसंट्रेशन क्या हो गई है? डिक्रीज। क्लियर है? बट इन दिस कंपार्टमेंट कंसंट्रेशन कंपेयर करो इनिशियल से क्या हो गई, आयन पहले फोर थे अब कितने हो गए? सिक्स। तो कंसंट्रेशन क्या हो गई है? इंक्रीज। क्लियर है? नाउ नेक्स्ट केस, व्हेन बोथ कटायन एंड अनायन आर मूव विद इक्वल स्पीड, या फिर स्पीड ऑफ कटायन एंड अनायन आर सेम, स्पीड ऑफ कटायन एंड अनायन आर सेम, देन कंसिडर टू अनायंस आर मूव फ्रॉम कैथोडिक कंपार्टमेंट टुवार्ड्स एनोडिक कंपार्टमेंट्स, एंड टू कटायंस आर मूव फ्रॉम एनोडिक कंपार्टमेंट्स टू कैथोडिक कंपार्टमेंट्स। लेट्स सी, फोर थे यहाँ पे, टू कैथोडिक कंपार्टमेंट से एनोडिक कंपार्टमेंट में आ रहे हैं नाइट्रेट अनायन। क्लियर है? फोर यहाँ पे थे कटायंस और अब दो कहाँ जा रहे हैं? कैथोडिक कंपार्टमेंट में। क्लियर है? अब जैसे ही नाइट्रेट अनायन यहाँ पे कितने फ्री हो गए हैं? दो तो जो कटायन मूव किए उसकी वजह से, और दो कैथोडिक कंपार्टमेंट से आ रहे हैं, तो फोर नाइट्रेट है फ्री हो गए हैं। जैसे ही वो इस सिल्वर इलेक्ट्रोड के पास पहुँचेंगे, सिल्वर के साथ रिएक्ट करके क्या बना देंगे? सिल्वर नाइट्रेट। कंसंट्रेशन कंपेयर करो इनिशियल कंडीशन से, कंसंट्रेशन में क्या आ गया है? इनक्रीज। क्लियर है? बट यहाँ पे टुवार्ड्स कैथोडिक कंपार्टमेंट क्या है? जस्ट फोर सिल्वर आयन का डिपोजिशन, तो कंसंट्रेशन में क्या आ रहा है? डिक्रीज। नेक्स्ट थर्ड केस, व्हेन द स्पीड ऑफ कटायंस आर डबल देन द स्पीड ऑफ अनायन, इट मींस लेट्स व्हेन एक अनायन कैथोडिक से एनोडिक में कंपार्टमेंट की तरफ जाएगा, इतने में कटायन की स्पीड डबल है तो कटायन कितने चले जाएंगे? दो। तो जैसे ही एक अनायन यहाँ पे गया तो दिस वन नाइट्रेट अनायन, और दो कटायन यहाँ पे जा रहे हैं तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? दिस वन। तो यहाँ पे पॉजिटिवली चार्ज्ड आयन कितने हैं? थ्री। और यहाँ पे तीन नाइट्रेट अनायन, दो नाइट्रेट आयन का फ्री हुए जब दो कटायन मूव कर गए, और एक नाइट्रेट अनायन कैथोडिक कंपार्टमेंट से एनोडिक कंपार्टमेंट में आ रहा है, तो जैसे ही वो इलेक्ट्रोड के पास पहुँचेंगे, सिल्वर के साथ रिएक्ट करके क्या बना देंगे? सिल्वर नाइट्रेट। क्लियर है? अगर हम इनिशियल कंडीशन में फोर थे कंपेयर करें तो यहाँ पे भी क्या आ रहा है? कंसंट्रेशन में इंक्रीज। तो इन दिस केस व्हेन इलेक्ट्रोड आर अटैकेबल वी ऑब्जर्व दैट इन ईच एंड एवरी केस व्हाट एवर द स्पीड ऑफ आयन्स, कोई भी स्पीड हो कटायन और अनायन की, बाय पासिंग इलेक्ट्रिसिटी, जब हम इलेक्ट्रिसिटी पास करेंगे तो हर एक केस में कंसंट्रेशन में इंक्रीज आएगा, सिल्वर नाइट्रेट की कंसंट्रेशन वो इंक्रीज होगी इन द एनोडिक कंपार्टमेंट। एंड व्हाट्स द रीज़न बिहाइंड द इंक्रीज इन कंसंट्रेशन इन एनोडिक कंपार्टमेंट? बिकॉज द इलेक्ट्रोड्स
are attackable by the discharge ion. जैसे ही anion, nitrate anion move करेगा in anode compartment and reach to the silver electrode, it will react with silver and form silver nitrate. Clear? Next, now, how we determine the amount of discharge ions or liberated ions at this electrode? For this, we use Faraday's second law of electrolysis. Please go through Faraday's second law of electrolysis in electrochemistry. You studied in 12th class. According to Faraday's law, Faraday law क्या कहता है कि जब आप दो different electrolyte के cell को अगर series में connect करते हो और उनमें से same current या electricity पास करवाते हो, तो दोनों इलेक्ट्रोलाइट में सेल पे जो अमाउंट डिपॉजिट होगी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी इक्विवेलेंट वेट के, या फिर इन इक्विवेलेंट अमाउंट. तो इस केस में हमें इस इलेक्ट्रोड पे डिपॉजिट या लिब्रेटेड आयन निकालना है, तो हम यहाँ पे इसकी सीरीज में इलेक्ट्रोलाइट का एक और किलोमीटर लगाएंगे. किलोमीटर क्या है? जस्ट ए अनदर वोल्टामीटर विच इज़ यूज टू डिटरमाइन द अमाउंट ऑफ लिब्रेटेड और डिस्चार्ज्ड और डिपॉजिट आयन ऑन द इलेक्ट्रोड. सो हेयर वी कंसिडर सिल्वर किलोमीटर विच इज़ अटैच्ड इन सीरीज ऑफ दिस सिल्वर वोल्टामीटर के जो सीरीज में अटैच किया जाता है. तो अकॉर्डिंग टू फेराडे सेकेंड लॉ, जो सिल्वर किलोमीटर में, सिल्वर किलोमीटर में भी क्या होता है, इलेक्ट्रोड है वो सिल्वर की होती है, तो सिल्वर पे जो अमाउंट डिपॉजिट होगा वो इक्वल अमाउंट होगा जितना यहाँ सिल्वर इलेक्ट्रोड पे जो अमाउंट है सिल्वर की डिपॉजिट होगी वो. क्लियर है? तो इन दिस केस फर्स्टली लेट अस कंसीडर दैट इन दिस सिल्वर वोल्टामीटर ओनली अनायंस आर मूव towards anode and cations, no cations are migrated towards cathode. The first condition, if no silver ion had migrated towards cathode, अगर कोई भी silver ion migrate नहीं कर रहा है तो उस time पे जो यहाँ पे series में हमने silver kilometer लगा रखा है उस silver kilometer पे कि इलेक्ट्रोड पे जो अमाउंट डिपॉजिट हो रही है, डिपॉजिटेड अमाउंट है वो ग्राम इक्विवेलेंट में हम निकाल रहे हैं, तो वो लेट कर लिया हमने एक्स ग्राम इक्विवेलेंट है, नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट. इफ़ नो सिल्वर हैड माइग्रेटेड टुवर्ड्स कैथोड देन द नंबर ऑफ ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ सिल्वर डिपॉजिटेड इन किलोमीटर एक्स ग्राम इक्विवेलेंट. जब इस सीरीज में किलोमीटर पे एक्स ग्राम इक्विवेलेंट हो रहा है, इसका मतलब इस सिल्वर वोल्टामीटर में भी यहाँ इलेक्ट्रोड पे उतनी ही अमाउंट डिपॉजिट हो रही है, टोटल कंसंट्रेशन पे उतना ही इंक्रीज आ रहा है. तो इट मींस टोटल कंसंट्रेशन इंक्रीज अराउंड द एनोड एक्स ग्राम इक्विवेलेंट. क्लियर है? तो टोटल कंसंट्रेशन एक्स ग्राम इक्विवेलेंट कब है? जब आपका कोई भी सिल्वर कैटायन है वो माइग्रेट नहीं कर रहा है फ्रॉम एनोड टुवर्ड्स कैथोड. लेट अस कंसीडर, अगर सिल्वर आयन मूव कर रहा है फ्रॉम एनोडिक टू कैथोड, तो एक्चुअल यहाँ कंसंट्रेशन में जो इंक्रीज है वो क्या होगा? लेस होगा, एक्स से तो कम होगा. तो मान लिया, बट व्हेन सिल्वर पॉजिटिव आयन माइग्रेट फ्रॉम द एनोड देन द एक्चुअल इंक्रीज इन कंसंट्रेशन इन एनोडी कंपार्टमेंट इज लेस. लेट द एक्चुअल, हमने मान लिया कि अब एक्स नहीं है एक्चुअल, क्योंकि सिल्वर पॉजिटिव है वो कुछ ना कुछ माइग्रेट कर रहे हैं, तो एक्चुअल इंक्रीज इन कंसंट्रेशन है सिल्वर पॉजिटिव इन एनोडिक कंपार्टमेंट कितनी है? वाई ग्राम इक्विवेलेंट.
अब जब सिल्वर माइग्रेट नहीं कर रहे थे, हमने अज्यूम किया तब कितनी थी, x ग्राम, और जब सिल्वर भी माइग्रेट कर रहा है तो एक्चुअल इंक्रीमेंट है वो x ना होके बल्कि कम है कंसंट्रेशन में, तो वो कितना मान लिया हमने, y। तो सिल्वर की माइग्रेशन से एनोडिक कंपार्टमेंट की कंसंट्रेशन में जो इंक्रीमेंट होना था उतना नहीं हो रहा है बल्कि कम हो रहा है। इसका मतलब कंसंट्रेशन में फॉल हो रहा है इन एनोडिक कंपार्टमेंट ड्यू टू माइग्रेशन ऑफ सिल्वर पॉजिटिव आयन फ्रॉम एनोडिक टू कैथोडिक। और वो कितना कम हो रहा है, जब माइग्रेशन नहीं था तो x होना चाहिए था, और जब माइग्रेशन हो रहा है तो एक्चुअल कितना है, y। तो कंसंट्रेशन में कितना डिक्रीज आ गया है, x माइनस y ग्राम इक्विवेलेंट। तो देन फॉल इन कंसंट्रेशन इन द एनोडिक कंपार्टमेंट ड्यू टू माइग्रेशन ऑफ सिल्वर आयन इज x माइनस y ग्राम पर इक्विवेलेंट। ओके, वी हैव कैलकुलेट द फॉल इन कंसंट्रेशन इन एनोडिक कंपार्टमेंट। नाउ वी कंसिडर द फॉल इन कंसंट्रेशन इन कैथोडिक कंपार्टमेंट। कैथोडिक कंपार्टमेंट की कंसंट्रेशन में डिक्रीज कितना आएगा। अब कैथोडिक कंपार्टमेंट में कंसंट्रेशन में डिक्रीज कब आ रहा है, जब कैथोडिक कंपार्टमेंट में से अनायन है, नाइट्रेट अनायन, वो एनोड में जा रहे हैं, और अनायन एनोड में जाके वहाँ पे रिएक्ट कर रहे हैं सिल्वर के साथ और सिल्वर नाइट्रेट बना रहे हैं। तो आप डायग्राम में देखिए और वहाँ देखिए, जितने ही अनायन मूव कर रहे हैं उतना ही कंसंट्रेशन में, वहाँ पे एक्चुअल कंसंट्रेशन में इंक्रीमेंट आ रहा है। तो कैथोड कितने अनायन मूव करेंगे उतना ही कंसंट्रेशन में, कैथोडिक कंपार्टमेंट की कंसंट्रेशन में डिक्रीज आ रहा है। तो फॉल इन कंसंट्रेशन इन कैथोडिक कंपार्टमेंट है वो क्या होगा, एक्चुअल इंक्रीज इन कंसंट्रेशन इन द एनोडिक कंपार्टमेंट, और एक्चुअल कितना था, वाई ग्राम पर इक्विवेलेंट। सो अकॉर्डिंग टू हिट्टॉफ्स रूल, स्पीड ऑफ कटायन, कटायन की स्पीड है, कटायन किधर मूव कर रहा है, अनायन की साइड, कहाँ से अवे जा रहा है, कैथोड्स, सॉरी कटायन है मूव कर रहा है टुवर्ड्स कैथोड, तो अवे किससे जा रहा है, एनोड से। तो स्पीड ऑफ कटायन फॉल इन कंसंट्रेशन अराउंड एनोड, एंड स्पीड ऑफ नाइट्रेट यानी कि अनायन की स्पीड है वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी, अनायन कहाँ से जा रहा है, अनायन कैथोड से जा रहा है और किसके टुवर्ड्स जा रहा है, एनोड के। तो स्पीड ऑफ नाइट्रेट एनायन इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू फॉल इन कंसंट्रेशन अराउंड कैथोड। तो हेंस वी कैन कंपेयर स्पीड ऑफ कटायन टू द स्पीड ऑफ एनायन, विच विल बी इक्वल टू द रेशियो ऑफ फॉल इन कंसंट्रेशन अराउंड एनोड टू द फॉल इन कंसंट्रेशन अराउंड कैथोड। एंड वी हैव कैलकुलेट द फॉल इन कंसंट्रेशन अराउंड एनोड। एनोड के अराउंड क्या थी, एनोड के अराउंड थी आपकी x माइनस y, एंड फॉल इन कंसंट्रेशन अराउंड कैथोड, कैथोड कितनी है, y। तो दिस इज हिट्टॉफ्स रूल, व्हेन इलेक्ट्रोड्स आर अटैकेबल बाय द डिस्चार्ज आयंस।